बच्चे को खांसी है, जुकाम है, वैसे बच्चा एक्टिव है, फीवर नहीं है, यहाँ पर हमें जल्दी से किसी प्रकार की दवाइयाँ या एंटीबायोटिक्स का यूज नहीं करना है। आप ऐसी स्थिति के अंदर नेचुरल होम रेमेडी जो है उसमें एक काढ़ा बनाइए। कैसे बनाना है? आधी कटोरी पानी, उसमें 4 चीजें डालनी, अदरक, तुलसी एंड मिश्री और 1 या 2 काली मिर्च। अदरक, तुलसी, मिश्री और काली मिर्च, इनको गर्म कर लीजिए। अब गर्म करने के बाद इसे छान लीजिए। ये तभी यूज करना जब आपका बच्चा 1.5 साल से ऊपर का है। इससे रिलेटेड मेरा कंप्लीट वीडियो है, आप लिंक जो है इसको क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं।